जो है ना ये ग्रीन और ये ग्रीन और ये रेड जो है ना इसके टायर लगे हुए हैं। ओ अब इसको आकर इधर चला कर देखते हैं। ओ ये कैसे चलती है। ओ बहुत ही बढ़िया बढ़िया। वाह जी वाह। अब इसको हम इधर रख खड़ा कर देते हैं। अब इसको हम ये वाली गाड़ी देखते हैं, आर्मी वाली फोर्स वाली गाड़ी देखते हैं। ये इसमें के ऊपर जो है ना वाइट और जो है ना ब्लैक का टायर है। और इसका जो पीछे वाला भी एक टायर है इसके साथ। ये देखिए फ्रंट। इसका फ्रंट लुकिंग देखिए। क्या बात है। इसको चला कर देखते हैं। मजा आ गया भाई, मजा आ गया। अब इसको हम चला कर देखते हैं। इसको हम इधर रख देते हैं, ये इधर रख देते हैं। ये जो है ना यूएस प्रिंस की गाड़ी है। इसको हम इधर चला कर देखते हैं। इसका फ्रंट देखते हैं। इसका नंबर है 608। इसमें फ्रंट में लाइटें लगी हुई है। ये इसका बैक है। मजा आ गया। ये इसके ब्लैक टायर है। इसको हम इधर रख देते हैं। ये वाला क्रेन। मजा आ गया। ये इसके ये दो जगह से उठा सकती है, आगे भी पीछे भी। इसको चला कर देखते हैं। मजा आ गया। इसके जो है ना टायर हैं ये ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन है। ये जेसीबी का क्रेन है, जेसीबी की क्रेन है। मजा आ गया। अब हम इसको इधर रख देते हैं। अब हम देखते हैं ये वाली गाड़ी, रेसर गाड़ी, एक्सप्रेस स्पीडी कार देखते हैं। ये जो है ना इसकी जो फ्रंट है वो लाइट है। इसका ब्लैक जो है ना मिरर है। इसके टायर का कॉम्बिनेशन ब्लैक एंड वाइट है। क्या बात है, मज़ा आ गया। ये हाईली क्वालिटी की है। नंबर जो है ना इसका 2611 है। इसमें जो पीछे वाली लाइट है वो भी क्या लाइट है, ज़बरदस्त लाइट। ये इसमें ये भी स्टाइलिश जो है ना